तो दोस्तों बहुत बढ़िया बढ़िया वीडियोस लेकर आ रहा हूँ आजकल आप लोगों के लिए, और ऐसी एक और वीडियो लेकर आ गया हूँ। आज की वीडियो में आप बहुत ज़्यादा डिमांड करते हो यार टैब सिखाओ टैब सिखाओ। इतने सारे टैब ये देख सकते हो आप, थोड़ा सा कैमरा घुमा के दिखाओ यार। इतने सारे टैब्स लगे हुए हैं, लैपटॉप यहाँ पर काफ़ी सारे रखे हुए हैं, आप लैपटॉप देख सकते हो। वीडियो में टैब, लैपटॉप, स्मार्ट वॉचेस, साउंड बार, साउंड स्पीकर्स, नेक बैंड सभी कुछ होने वाला है। आप लोगों को बहुत डिमांड रहती है वन प्लस के बुलेट जेट, तो वन प्लस के बुलेट जेट, वन प्लस के बर्ड्स सभी कुछ होने वाला है आज की वीडियो में। और वीडियो में होने वाला बहुत ज़्यादा बड़ा धमाका, क्योंकि 25 और 26 को यहाँ पर मेगा सेल होने वाली है। मैं आया हूँ रोनी सेक्टर 7 शेल्वे गैजेट, जहाँ पर इन्होंने एक्सेसरीज का बहुत बड़ा वेयर हाउस लिया है और यार काफ़ी अच्छे डिस्काउंट है, सिंगल पीस भी मिल जाएगा। तो ऐसी रहने वाली आज की वीडियो। मिलते हैं यहाँ के ऑनर मिस्टर धीरज मेहता से और जानते हैं क्या क्या मिलने वाला डिस्काउंट। तो वीडियो पूरी देखना, ध्यान से देखना, बड़ा मजा आने वाला। सर धीरज मेहता, आज मैं नाम भी नहीं भूला भैया का, हमारे साथ जुड़ गए हैं। और भैया आज कुछ बड़ा सा स्टोर है, यहाँ पर क्या क्या रख रखा है भाई, कुछ बताओ हमें। ये शायद एक्सेसरीज की आपके चैनल पे पहली वीडियो है ना जी, तो पहली वीडियो में धमाका। तो भाई पहली वीडियो में धमाका बोल रहे हैं भैया, बता दो भैया क्या क्या धमाका होने वाला है पहली वीडियो में। पहली वीडियो में ऐसा प्राइस देने वाले हैं, ऐसा प्राइस देने वाले हैं कि शायद आपकी वीडियो में या फिर आपको भी शायद अभी होगा भैया ऐसा प्राइस। क्या बात। चलो भैया एक बात बताओ जी, वन प्लस बुलेट आपने कितने की वीडियो बनाई होंगी? मैंने बनाई है भैया 1100 रुपए तक की, 1100 तक की लास्ट। वो भी किसको मिलता है? होलसेलर को, सिर्फ होलसेलर को ना जी। रुको अब धमाका देखो, वन प्लस देख लो। तो भाई वन प्लस ये भरपूर लगा हुआ है और भैया ने कुछ बताया सेल वेल पता नहीं क्या क्या करने वाले हैं आज की वीडियो में भाई, धमाका सा। कस्टमर को 1000 रुपए की मिलेगी भैया, ये लो। तो मतलब पैसे बर्बाद हो गए हमारे। कस्टमर को 1000 रुपए की मिलेगी। तो भाई रिटेल में मिल रही है सिर्फ 1000 रुपीज़ की, मैंने खरीदी है यार 1100 रुपए की। मैं क्या बताऊँ आपको, अब भैया ने बताया तो धमाका पहले मेरे साथ हो गया धमाका, आपके साथ नहीं हुआ। ठीक है, तो भाई इस तरीके का रहने वाला है आज का धमाका। हाँ, तो वीडियो को पूरी देखना जी। एक चीज और बोल देता हूँ जी, जो हमारे एप्लीकेशन से कस्टमर परचेज करते हैं उनके लिए एक और धमाका है जी। जो भी टेलीग्राम पे हमारे को ज्वाइन करेंगे उसके अंदर हम टाइम टू टाइम कूपन देंगे। क्या बात। जो हमारी एप्लीकेशन में वर्क करेगा वो कूपन कुछ भी हो सकता है, आपका 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट जी, 100 रुपीज एक्स्ट्रा डिस्काउंट, अच्छा जी, प्रोडक्ट फ्री का डिस्काउंट, कुछ भी हो सकता है। ये सब तो ठीक है। जैसे कि आपकी शॉप पे मोबाइल के लिए होता था कुरियर की फैसिलिटी थी, वो सब तो है ही है, वो सब है ना। सीओडी अवेलेबल नहीं होगी एक्सेसरीज के लिए जी। एक्सेसरीज पे सीओडी अवेलेबल नहीं है, जी। प्रीपेड ऑर्डर्स है। डिस्काउंट कूपन अगर आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए जी। तो उसके लिए आपको हमारा टेलीग्राम ज्वाइन करना पड़ेगा, सेल्वे गैजेट्स के नाम से है, ठीक है। और वहाँ पे कूपन मिलेंगे आपको, आप जा सकते हैं वहाँ पे। और जो वीडियो को स्टार्ट करते हैं प्राइसिंग वगैरह बताते हैं। वन प्लस मैंने आपको बता दिया, बेसिकली जो हमारा डिस्काउंट है वो फ्लैट 50% ऑफ का है। फ्लैट 50% हाँ, फ्लैट 50% ऑफ। जैसे कि ये 2000 रुपए का तो आपको 1000 रुपए में मिलेगा। बहुत बढ़िया, ठीक है भैया इनकी गारंटी वारंटी के बारे में भी बात कर लेते हैं। सब कुछ सर्विस सेंटर से मिलती है, हम आपको जीएसटी का पक्का बिल देंगे, ओरिजिनल प्रोडक्ट देंगे 100%। अच्छा, वारंटी का क्या ओपन बॉक्स में कंसीडर करें तो कितने महीने की वारंटी एटलीस्ट मान के होती है? इसकी तो बिल के साथ वारंटी मिलती है ना, इसमें कोई आईएमई नंबर तो है नहीं। अच्छा, बिल के साथ वारंटी है। हाँ, बिल के साथ वारंटी। अब जैसे हम इसकी बात करते हैं तो ये 2500 रुपए का लेगा, 5000 रुपए की है
तो आपको ये 2500 का मिलेगा, मतलब फ्लैट 50% ऑफ। तो भाई 3500 रुपए की मैंने वीडियो बनाई है, ये 2500 रुपए में मिल रहा है, 2500 रुपीज में मिल रहा है, बहुत ही बढ़िया। तो इसी तरीके का पूरी वीडियो रहने वाली है, बहुत काम की वीडियो। जितने भी लोग कहते हैं ना भैया सिंगल पीस मिलेगा, सिंगल पीस में, यहाँ पर भाई सिंगल पीस भी मिलेगा, कुरियर फैसिलिटी भी अवेलेबल है, और प्रोडक्ट की रेंज देख लो आप यार, जहाँ तक कैमरा जा रहा है वहाँ पर प्रोडक्ट ही प्रोडक्ट रखे हुए हैं, लैपटॉप, टैब, सभी कुछ अवेलेबल है, जैसा कि आपने सिनेमैटिक्स में देखा ही होगा जी। तो अगला क्या दिखा रहे हो? प्रोडक्ट है हम दिखाते हैं ज़ेब्रा। ज़ेब्रा आपने कितने तक का देखा है? ये 15-10 हज़ार रुपए का होता है। हाँ जी। यूजुअली लोग 50% डिस्काउंट देते हैं इस पे, ठीक है, हम देंगे ये 3500 रुपए का, सिर्फ 3500 रुपए का, 65% का डिस्काउंट। क्या बात है। तो 10,000 की चीज 3500 रुपए में मिल रही है भाई, और वो भी केयर वारंटी के साथ, केयर वारंटी के साथ, ऑलमोस्ट न्यू प्रोडक्ट, मतलब ये और जीएसटी बिल मिलेगा, जीएसटी इंक्लूडेड है, सब कुछ इंक्लूड है। 3500 रुपए दो और लेके जाओ, बस बात खत्म। ठीक है। उसका जैसे ज़ेब्रा देख लिया आपने जी, ज़ेब्रा सारा अवेलेबल है, तो भाई देख लो, बोस अवेलेबल है, स्टॉक की कोई दिक्कत नहीं है, स्टॉक बहुत भरपूर अवेलेबल है, बोस यहाँ पर अवेलेबल है। इसके बारे में बात करें तो हाँ, बोस का जो भी इसका एमआरपी होगा फ्लैट 50% ऑफ, मतलब एमआरपी और एएसपी है, अमेज़न सेल प्राइस। एक चीज और क्लियर करनी है, बहुत सारे दोस्तों को कंफ्यूजन रहती है, अमेज़न सेल प्राइस राइट नाउ देखे हुए या फिर आपके जो बिल में लगा हुआ है, जो हमारी लिस्ट में होता है, जो आपकी लिस्ट में 100-200 रुपए का डिफरेंस होता है, किसी चीज पे कम भी होता है, किसी चीज पे ज्यादा भी होता है। तो भाई आपके लिए ये क्वेश्चन एकदम क्लियर कर दिया मैंने, आगे देखते हैं कुछ और। जैसे आप देख सकते हो Redmi के 2C 2S, अगर इसकी प्राइसिंग की बात करें तो ये 1800 रुपए का होता है, हम आपको 900 रुपए का देंगे। 1800 का है, 900 रुपए का देंगे, और 1500 रुपए का है, 750 का देंगे। 1500 वाला 750 का देंगे, और ओपन बॉक्स में माना जाता है, ओपन बॉक्स कंपनी वारंटी मिलेगी आपको सब कुछ केयर से। हाँ जी। आगे और क्या दिखा रहे हैं भैया? उसके बाद आप देख लो जितने भी प्रोडक्ट्स हैं, जैसे पीट्रॉन है, ये आपका अंट ऑडियो का 800 रुपए का ईयरफोन है जो कि 400 में मिलेगा जी। सब पे रेट्स लिखे हुए हैं हमारे, ऑलमोस्ट सभी प्रोडक्ट्स पे, सब पे 50% ऑफ है, सब पे 50% ऑफ है। ठीक है, आगे चलते आप हैं। देख लो जैसे सैमसंग की लिव, काफी डिमांडिंग प्रोडक्ट है, सैमसंग का लिव है, इस पे भी आपको 50% ऑफ मिलेगा, 50% ऑफ, सब प्रोडक्ट्स पे 50% ऑफ रहेगा। जैसे भाई ऑनलाइन चेक कर लो और यहाँ से 50% ले लो। हाँ जी हाँ जी हाँ जी बिल्कुल। 15,000 वाली चीज आपको 7,500 पे मिलेगी, जैसे कि ये JBL हरमन का TWS है C105, ये भी आपको 50 में मिलेगा। जैसे सोनी का XB700 4,000 रुपये मिलेगा सिर्फ। सोनी का आप देख सकते हो XP जो भी मॉडल है, ये जितने भी हैं, सोनी का WF-XM3 16,000 वाली चीज 8,000 रुपये मिलेगी। भाई इस तरीके के मतलब डिस्काउंट की हद मचा दी है भैया ने, कोई दिक्कत ही नहीं है, आप तो सीधा सीधा आधा कर दो रेट। हाँ, एक चीज और क्लियर कर देता हूँ, बड़ा ही जरूरी है वो क्लियर करना जी। ये जो डिस्काउंट है वो सिर्फ और सिर्फ 25 और 26 तारीख के लिए है। तो भाई आज ही वीडियो डाल दो, मैं अभी आपको बता रहा हूँ, टाइम देख लो, मैं टाइम आपको दिखा देता हूँ। टाइम हुआ है ये 19:07:34, 24 तारीख है आज, और ये 25 और 26 की सेल है, 25 और 26 की सेल है सिर्फ। अच्छा भैया, ऑर्डर कहाँ से? आपकी एप्लीकेशन है सेल्वे के नाम से, प्ले स्टोर से डाउनलोड करो, सारे प्रोडक्ट्स वहाँ पे अपलोडेड हैं, तो आप वहाँ से इजीली ऑर्डर कर सकते हो। वहाँ पे मैंने बता दिया, अगर एक्स्ट्रा डिस्काउंट लेना है तो हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, वहाँ पे भी आपको एक्स्ट्रा कुछ ना कुछ मिल जाएगा। ठीक है, उसके बाद आपको रेडमी के ईयरफोन्स मिल जाएंगे जी। रेडमी के जो भी इनकी प्राइसिंग होगी उस पर 50% ऑफ होगा। प्राइसिंग जैसे कि 400 रुपए तो आपको 200 रुपए का मिलेगा। 200 रुपए में भाई 200 रुपए में देसी भी नहीं मिलती, हम रेडमी की दे रहे हैं, लोकल नहीं मिलती हूँ, लोकल भी नहीं मिलती, हम रेडमी की दे रहे हैं 1 ईयर वारंटी जी। ठीक है। उसके बाद आप देख सकते हो बोस के साउंड स्पॉट, हवाई की फ्री 3 बड्स फ्री आई, उसका सनाइजर है, रेडमी का एयर है, मतलब इतने प्रोडक्ट्स हैं कि कोई हद नहीं है। और इन सब पे 50% 50% 2 दिन की सेल है भाई, आके विजिट करके ले जाओ। मैं तो ये बोलूंगा सबसे बढ़िया, किसी चक्कर में मत पड़ो। होलसेलर्स को भी नहीं मिलता 50, हम कस्टमर को 50 दे रहे हैं। ये कितने में दे रहे हो? ये जितने भी इसकी एसपी होगी 5,000 रुपए की एसपी है, 2,500 रुपए, 2,500 रुपए में भाई। और ये प्रोडक्ट एक बार खोल के दिखाना चाहूंगा यार, क्लास है यार, बिल्कुल सर, लो खोल के दिखाओ, बिल्कुल नया प्रोडक्ट होगा। दिखाया नहीं है, लो सर, बॉक्स ओपन करो, कुछ भी करो, लो ये लो भाई ये प्रोडक्ट मिल रहा है आपको, क्लास देखो, 2500 रुपए का, 25 पीस भी शायद एक ही है। ये लो, सबसे बड़ी बात यह है कि पीस भी एक है। ये लो, तो ठीक है भैया, ये तो हो गया, आगे चलते हैं। आगे आप देख लो कितने भी TWS है हमारे पास, इतने भी सारे 50% ऑफ पे मिलेंगे भाई। ये सब
50% ऑफ ऑफ है। है। रेट लिखा हुआ है जैसे कि आप ये देख सकते हो 1599 रुपए का है, तो ये 800 रुपए का। हाँ जी, हाँ जी। ठीक है, फ्लैट 50% कर दिया 25 और 26 के लिए। भैया 25-26 की तो ठीक है, वीडियो तो मेरी जिंदगी भर के लिए रहेगी, थोड़ा सा आगे के लिए भी बता दो क्या रहता है अंदाजा, काफी कितना डिस्काउंट रहता है? यूजुअली हमारा रहता है 30%। 30% यूजुअली डिस्काउंट रहता है गाइस, ऐसा नहीं कि आपने 2 दिन सेल मिस कर दिया तो यहाँ पर आओगे ही नहीं उसके बाद। 30% रहता है, 2 दिन के लिए फ्लैट 50 है जी। एप्लीकेशन वालों के लिए भी है, यहाँ पे जो कस्टमर आएगा वो भी है, उनके लिए सबके लिए है। उस पर आप देख सकते हो जैसे ये हमारे नेक बैंड्स है, सारे नेक बैंड अवेलेबल हैं जी। जैसे MI का नेक बैंड है, इसका प्राइस होता है यूजुअली 2000 रुपए की, इसकी MRP है जी। 1600 रुपए का ये ऑनलाइन मिलता है, हमारे पास मिलेगा सिर्फ और सिर्फ 800 रुपए का। 800 रुपए में भाई साहब। तो इस तरीके की काफी सारी तरह चीजें हैं, सारे और काफी- ये जैसे ये 750 रुपए में, 750 रुपए में काफी प्रोडक्ट्स हैं, काफी सारे हैं भाई, काफी सारे हैं भाई, फास्ट करते हैं ताकि जी। इसमें नहीं तो हमारे को फंस जाएंगे आधे इसी घंटे की वीडियो में। लग तो भाई जाएगी। आप लोगों के लिए टैब भी है, लैपटॉप भी है, बहुत कुछ है आज की जैसे वीडियो आप में। ये देख सकते हो आप इन्फिनिटी का हरमन, ये ग्लाइड 120 है, ये आपको मिलेगा सिर्फ 750 रुपए का, 1500 की इसकी MRP ASP है। ASP MRP की मैं बात नहीं करूंगा, ठीक है। कितनी भी हो उससे हमें मतलब नहीं है। उसका JBL आप देख सकते हो, जैसे इसकी काफी डिमांड आती है। जी Realme के बर्ड्स वायरलेस जो कि 1000 रुपए के हैं, जी। आपको 2000 रुपए का ऑनलाइन प्राइस है, हमारे पास मिलेंगे 1000 रुपए, क्वांटिटी अनलिमिटेड है, लगभग 100 से 150 पीस होंगे। क्या बात है। ठीक है जी। उसका एक बार मैं यहाँ पे टैबलेट्स भी दिखा दूं। हाँ हाँ, तो टैब बीच कर में लेते हैं, traction- बहुत सारे भाई नेक बैंड और ये तो चलते हेडफोन्स रहे, बहुत सारे हो गए हैं headphones और भी हैं जी। अभी दिखाऊंगा जी। आप उसका टैबलेट्स के और stock टैबलेट्स देख की सकते हो क्वांटिटी हमारे देख लो यार, मजा आ जाएगा। पास। हमारा टैबलेट्स काफी सारी क्वांटिटी में जहाँ तक tablets देख रहे हो टैबलेट ही टैबलेट दिखाई दे रहे हैं हैं। जी। अब टैबलेट्स के अंदर जैसे कि टैबलेट का A7 है, लाइट S6 है, इस पे जो डिस्काउंट रहेगा वो आपको प्राइस रहेगा 20 से लेके 50% तक का। 20 to 50%। एक दो की कंडीशन कुछ मैं मैं कंडीशन किसी की दिखा देता हूँ, एक दो की, जैसे ये देख सकते हो, ऐसा देख बिल्कुल भाई नहीं। ऐसा मिलने वाला है, बिल्कुल नेक्स्ट टू नहीं। न्यू जो कहते हैं ना। हाँ, सिर्फ बॉक्स ओपन है, बाकी सब ओके है। और गारंटी वारंटी गारंटी केयर से, सर्विस सेंटर से, केयर से। बाकी एप्लीकेशन पे जाओगे वहाँ पे कुछ स्पेशल भी मिल सकता है। तो भाई एप्लीकेशन पे जाओ, भैया प्रमोट कर रहे हैं, मैं आपको सीधे शब्दों में बताऊं, एप्लीकेशन प्रमोट कर रहे हैं, एप्लीकेशन पे इसीलिए डिस्काउंट भी ज़्यादा दे रहे हैं, तो वहाँ पर जाओ, वहाँ से बुक करोगे ज़्यादा फायदा है। वीडियो पूरी देखना क्योंकि सब कुछ पता चल जाएगा, उसके बाद करोगे तो ज़्यादा बढ़िया है, ठीक है ना। और ऐसी वीडियो और भी मिलती रहती है आपको मेरे। देख सकते हो इसमें टैबलेट्स की मैं एक रेंज बताता हूँ। जो टैबलेट हमारे पास स्टार्ट है वो 6500 से स्टार्ट है जी। 65 से लेके वो लगभग 30,000 तक का टैबलेट है हमारे पास आफ्टर डिस्काउंट 65 ना। हाँ, आफ्टर डिस्काउंट। तो भाई 6500 रुपए से टैबलेट मिल जाएगा यहाँ पर। आप इनकी वेबसाइट पे जाके, इनकी ऐप पे जाके पूरा आपको डिटेल मिल जाएगा, वहाँ से आप बुक भी कर सकते हैं और यहाँ पर विजिट करके भी आप परचेज कर सकते हैं, ठीक है। उसका जैसे आप देख सकते हो ये हमारे हेडफोन्स है, ये सारा सेक्शन आगे हेडफोन्स का है, काफी तरह के हेडफोन्स है हमारे पास। जैसे आप सोनी देख सकते हो, सोनी का XM4, XM3, बोस का हेडफोन है। सोनी XM4 की बात करूँ तो ये 30,000 रुपए की इसकी MRP है, ओके। 25,000 का इसका ऑनलाइन प्राइस है, हमारे पास मिलेगा 12.5 का। 12.5। भाई बहुत ही सिंपल फंडा कर दिया, सब कुछ 50% है ASP से, Amazon सेल प्राइस से। नहीं, अभी सरप्राइज भी देंगे यार। अच्छा जैसे इन्फिनिटी की बात करते हैं, जी। 1900 रुपए की ASP है, कितने का हो गया? ये तो वैसे 850 का हो गया। 800 का तो हुआ भैया। अच्छा, 950 नहीं, का हुआ वैसे। आपने बोल दिया कुछ ऐसे- कुछ धमाका बोल दिया आपने, तो मुझे लगा कुछ धमाका कर रहे हो। 950 रुपए का। ठीक है। हेडफोन देखो अब, ब्लूटूथ हेडफोन वाला आपको मतलब ब्लूटूथ हेडफोन कितने तक का मिलता है? ओरिजिनल की लोकल लोकल नहीं भैया, इनफिक्स ओरिजिनल विद 1 ईयर वारंटी। 2000 रुपए तक का तो मान लो। नॉर्मल अब अच्छा, थोड़ा कम रेंज का, कम रेंज वाला भी मिल जाएगा 800 900 1000 तक का। 1000 तक का ना। हाँ। 350 रुपए का ले लो ना भैया। ठीक है, मैं लेके जा रहा हूँ। 350 रुपए का हेडफोन। तो भाई 350 रुपए में देख लो यार, ब्लूटूथ वाला हेडफोन है ये, लोकल मिलते हैं ये, लोकल भैया ये 1 ईयर की वारंटी वाला है। 1 ईयर वारंटी, वारंटी मिलेगी इसकी आपको 1 ईयर की। ठीक है। अच्छा, उसके बाद चलते हैं हम सनाइजर पे। भैया 15,000 रुपए की एसपी कितने का हो गया? 7,500 का। 7,500 का हो गया ना, आपके लिए 5,000 रुपए का। अब ये नहीं लेके जाऊंगा, महंगा पड़ेगा मेरे को। 5,000 रुपए का। 5,000 रुपए का मिल रहा है भाई, 15,000 की चीज 5,000 रुपए में सिर्फ। का सनाइजर का हेडफोन सिर्फ और सिर्फ 5,000 रुपए में, बहुत बढ़िया भैया। सिर्फ और सिर्फ 5,000 रुपए तो में। शौकीन लोग लेके जरूर जाएंगे। शौकीन क्या, सब लेके जाएंगे जी। उसके बाद आप देख सकते हो मोटरोला का विद अलेक्सा वाला, जो अलेक्सा के शौकीन है, विद अलेक्सा 1900 रुपए वाला आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ 950 से 1,000 रुपए का। 950 से 1000 रुपए का। और भाई देख लो इस तरीके, मतलब कंपनी से पूरी वारंटी मिले, बस कंपनी थोड़ा बहुत का बॉक्स box डैमेज जो होता है या फिर होता है, खुला थोड़ा ओपन बहुत। होता है। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ बूम बॉक्स। ये बूम Boom बॉक्स देख box। सकते हो,
पहले हम 5500 के 4 देते थे, 1500 रुपए का तो एक। चलें गोवा वाले बीच पे। हाँ चलते हैं। तो 5500 अब कितने का दे रहे हो? 1500 का एक, 1500 का एक, 1400 का दे दिया यार। 1400 अब पैसे खर्च करवाओगे। उसके बाद देख सकते हो काफी कस्टमर जैसे गेमिंग हेडफोन्स, जो लोग गेमिंग हेडफोन्स मांगते हैं। भाई गेमिंग हेडफोन्स इनकी बहुत रिक्वायरमेंट है आज के टाइम पे, बहुत लोग कहते हैं भैया गेमिंग हेडफोन है, काफी डिमांडिंग रेड प्रोडक्ट गियर है। का, ठीक है। को इनके भी भाई 50% रहेगी, 50% काफी ASP से, ठीक है। काफी कस्टमर्स की डिमांड आ रही थी कि पावर बैंक्स चाहिए, पावर बैंक चाहिए। एक लोड देख लो पावर बैंक का। तो भाई पावर बैंक का लॉट दिखा रहा हूँ आपको, ये पेटियाँ ऐसे खुली पेटी पड़ी आती है, हैं, पहले माल QC निकला चेक पड़ा होता है। उसके बाद ही ऊपर रैक्स मिलता है। जैसे अब रैक्स पे देख लो, ये चेक हो चुका है। कल आप आओगे तो आपको ये फ्लैट रेट पे मिलेगा, फ्लैट 50% डिस्काउंट पे आपको पावर बैंक्स मिलेंगे। MI का 10,000 mAh, 20,000 mAh, एमब्रेन का 10,000 mAh, 20,000 mAh। रेंज थोड़ा आइडिया दे दीजिए रेंज आइडिया देते हैं ना सर जी। ये आपको मिलेगा लगभग 350 से 400 रुपए का। 350 से 400 रुपए का 10,000 आइडिया दे रहा हूँ, हो सकता है कम भी हो, ज्यादा नहीं है इससे। मतलब ऑलमोस्ट जो लगभग रेंज होती है मतलब 350-400 रुपए का है, उससे ज्यादा का नहीं है। 20,000 mAh का वाला है 750 रुपए का 750 रुपए का, ठीक है। फ्लैट। तो भाई इस तरीके के वो भी QC चेक मिल रहे हैं, QC मतलब check, ऐसा नहीं कि आपको यहाँ पर सोचना पड़ेगा कि खराब हो रहा है या कुछ हो रहा कुछ भी नहीं है, सब होगा। कुछ ओके होगा, QC चेक्ड है। उसका एक माउस की बात कर ले, ये माउस है 2,000 रुपए का रेट है इसका अमेजोन पे। हमारे पास कितने मिलेगा? 1,000 रुपए का। वायरलेस है ना? नहीं वायर्ड है, ये गेमिंग माउस है, स्पेशल गेमिंग माउस है, हाँ। ठीक है। ठीक है, उसके बाद आपको कीबोर्ड्स मिल जाएंगे, कीबोर्ड में भी फ्लैट 50% ऑफ है। भाई देख लो कीबोर्ड पे भी फ्लैट 50% ऑफ है ASP से, और सारा QC चेक माल सारा मिलेगा QC आपको। check मिलेगा। नेक्स्ट टू न्यू नया ही होता है, सिर्फ बॉक्स डैमेज होता है, बॉक्स ओपन होता है, उसके इस तरीके बाद का आप मिलेगा। देख सकते हो स्पीकर्स हैं, और ये ब्लूटूथ स्पीकर्स बहुत चल रहे हैं भाई, ये ये सारे आपको मिलेगा 40%। जितने भी स्पीकर्स हैं जी, जितने भी होम थिएटर्स आपको दिख रहे हैं, आप दिखा दो एक बार। भाई देख लो ऊपर होम थिएटर्स है, सब कुछ यार कवर करना पॉसिबल होता नहीं है। अगर करूंगा तो फिर आप लोग वीडियो पूरी नहीं देखते हो, इसलिए यार बता रहा हूँ आपको, ये होम थिएटर्स अवेलेबल है। और सब कुछ कितने % ऑफ है? 40%, फ्लैट 40% ऑफ। होम थिएटर्स और ब्लूटूथ स्पीकर से। ब्लूटूथ स्पीकर मतलब स्पीकर्स की आइटम पे फ्लैट 40% ऑफ। अच्छा भैया, मोस्ट अवेटेड जो आइटम मेरे व्लॉग पे मैं चाह रहा हूँ कि हो और होती है, लैपटॉप। लैपटॉप भी मिल जाते हैं, ये लो ना, जैसे नेट्रो 5 हमारे पास है, तो भाई देख लो MSI का है। तो ये लैपटॉप्स आप लोगों के लिए यार छोटी छोटी मैं कोशिश कर रहा हूँ, बेहतरीन वीडियो लेकर आऊंगा जल्दी लैपटॉप की, लेकिन जहाँ मिलते हैं मैं पहुँच जरूर जाता हूँ। नेक्स्ट स्लॉट में आपको लैपटॉप दिखा देंगे। ये लेनोवो अवेलेबल है, लेनोवो के 2 हैं, कुछ निकल गए, भैया ने बताया, मैं थोड़ा लेट हो गया हूँ। नाइट्रो 5 यहाँ पर अवेलेबल है। कितना % तक डिस्काउंट जाएगा लैपटॉप पे ASP से? है हमारा जो सेल पे है वो 25% लेस है जी। सेल पे यूजुअली रहता है 15%। यूजुअली 15% रहता है। हाँ। और ये ओपन बॉक्स होगा कि ये ओपन बॉक्स है, बिल्कुल ब्रांड न्यू, सिर्फ बॉक्स खुले हैं। कंप्लीट वारंटी मिलने है? वारंटी विद बिल, विद ऑल ओरिजिनल एक्सेसरीज, विद ऑल ओरिजिनल कंप्लीट वारंटी। ठीक है, एक खोल के दिखा सकते हैं क्या? भैया थोड़ा सा ना वो हो जाता है, लेकिन आप कह रहे हो तो खोल के दिखा देते हैं। भाई देखो आप लोगों के लिए यार मैं कोशिश करता हूँ कि कुछ तो दिखाऊं यार, तो ये मैं दिखा रहा हूँ। भैया चाह नहीं रहे निकालना, लेकिन मैं बहुत मुश्किल है यार ये खोलना, क्योंकि पैक्ड होते अच्छा हैं ना भाई पूरे पैक्ड है। हाँ, ये 100% भैया सील खुलेगी यार, फायदा अच्छा नहीं सील है। खुलेगी, चलो ठीक ये है। है ना तो भाई जिसमें- देख लो इस तरीके सील्ड पैक है, और इनका डिस्काउंट जो ASP से जाएगा अप टू 25% तक जाएगा। मैं आप लोगों को बता दूं, ये सेल में, और वैसे 15% तक, 15% देते हैं भैया, सेल में 25 जाएगा। ठीक है। और कुछ है तो हमने सब कुछ दिखाई दिया, बाकी आप वो देख लो, एक बार उधर नजर मरवा लो। वो हमारे होम थिएटर्स हैं, जैसे कि आपको सोनी मिल जाएगा, उस पे आपको APC के CPU मिल जाएंगे, काफी बार्स मिल जाती हैं आपको, JBL की, MI की, तो काफी कुछ मिल जाता है। आप एक बार विजिट करें, कल और परसों तो जरूर विजिट करें भाई। 25 और 26 तारीख को यहाँ पर मेगा सेल चलने वाली है, जिसमें हर प्रोडक्ट मैक्सिमम मतलब मिनिमम 50% डिस्काउंट तो मिलेगा ही मिलेगा आपको। तो दोस्तों ये थी वीडियो, कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताना, और ऐसी अच्छी चीज़ और भी वीडियोस मैं लेकर लगातार आता रहूँगा आप लोगों के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन कीप वॉचिंग, कीप सपोर्टिंग चीप एंड बेस्ट। एक चीज़ और भूल गया यार मैं आपको बताना, जितने भी भैया ने बोला टेलीग्राम के लिंक, इनके ऐप का लिंक, सभी कुछ डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप आराम से वहाँ पर जाके अपनी चीज़ें बुक कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन कीप वॉचिंग, कीप सपोर्टिंग चीप एंड बेस्ट, बाय बाय।